नमस्कार दोस्तों, आज हम जानेंगे काली मिर्च और शहद मिलाकर खाने के फ़ायदों के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। खांसी जुकाम सर्दियों में सबसे अधिक होने वाली समस्या है। खांसी आमतौर पर इन्फेक्शन, एलर्जी या फिर मौसम बदलने के कारण होती है। सर्दियों के मौसम में जिन लोगों को सांस से जुड़ी समस्या होती है वे भी काफ़ी परेशान रहते हैं। अगर आप उन लोगों में से हैं जिसे हल्की सर्दी आते ही खांसी हो जाती है तो आपको इसके खात्मे के लिए काली मिर्च और शहद वाला घरेलू उपचार ज़रूर आजमाना चाहिए। खांसी में क्यों ले काली मिर्च और शहद? सर्दियों में होने वाली स्वास्थ्य समस्याओं जैसे कि खांसी, जुकाम, गले में दर्द आदि से बचाव व उनके उपचार के लिए शहद सबसे अच्छा घरेलू उपाय है। इसमें कई ऐसे एंटीबैक्टीरियल तत्व और एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत करते हैं और खांसी से बचाव करते हैं। वहीं काली मिर्च में मौजूद विटामिन सी, फ्लेवोनोइड्स, एंटीऑक्सीडेंट्स और एंटीबैक्टीरियल तत्व उसे सर्दी और खांसी से लड़ने की क्षमता देते हैं। जब इसे शहद के साथ मिलाकर लिया जाता है तो ये जमे हुए बलगम को बाहर निकालने और ठीक से सांस लेने में आपकी मदद करते हैं। इस्तेमाल करने का असरदार तरीका। खांसी रोकने के लिए काली मिर्च और शहद का सेवन करने के दो असरदार तरीके हैं। नंबर 1, काली मिर्च पाउडर और शहद। 4 से 5 काली मिर्च को कम आंच पर भून लें और फिर उनका पाउडर बना लें। आधा चम्मच शहद लें और 1 चुटकी पाउडर उसमें मिलाएं। इस पेस्ट को हर रोज़ सुबह पीने से सर्दियों के मौसम में खांसी जुकाम से रक्षा होती है। नंबर 2, काली मिर्च की चाय। अगर आपको सर्दी जुकाम बहुत जल्दी से हो जाता है तो सर्दियों में सादी चाय पीने की जगह काली मिर्च की चाय बनाकर पिएं। 1 कप उबलते पानी में चाय पत्ती और 2 से 3 काली मिर्च कूटकर मिला लें। 5 मिनट उबालें और छान कर पिएं। तो दोस्तों, यह था आज का हमारा वीडियो। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।